Okay, everyone. The name of the chapter is Demand and Demand Analysis. यहाँ पे मैंने supply भी लिखा हुआ है क्योंकि connecting chapter है, but हम लोग demand और supply दोनों chapter को अलग अलग पढ़ेंगे, ठीक है? तो पहले demand analysis पढ़ेंगे, फिर supply analysis. Students, look at this image. Let it sink in. And now my question to the entire class is, how many of you want to have ice cream today? Almost puri class ne haath upar kiya hai. But student, does this mean that when the class is over, you will actually go to the shop and you'll actually buy and consume? Some of you are saying yes, most of you are saying no by nodding off your head. Students, you are absolutely right. Hota ye hai that I may want something, I may have desire for something, I may have purchasing power also, does not mean I'll buy it. If you don't buy something, there is no demand. This is fine, everyone? So tell me, what are the three essential ingredients of demand? Number one, desire. Number two, purchasing power. Number three, willingness to pay. Now I'll ask you another question. How many of you want to have Kit Kat right now, or how many of you want to have those wafers or Pepsi Cola right now, or even a cold drink like Pepsi? Most of you will raise your hands. But that does not mean that if you have 100 rupees in your pocket, after the class is over, you'll buy 5 bottles of Pepsi and gulp it down. No, you'll simply want it. Sahi baat hai ki nahi, everyone? Yes. So not only desire, but purchasing power is important. Willingness to pay is also important. In my case, I do have reasonable amount of wealth. That does not mean after the class, I'll buy Mercedes. Is there desire to buy it? Yes. Do I have purchasing power? Yes. Will I pay? No. Because I feel that I have better things to do, like save money for a rainy day. Yes or no, everyone? Yes. So tell me, what is demand? Demand is desire backed by purchasing power and willingness to pay. Demand is desire plus purchasing power plus willingness to pay. And everyone, demand is always expressed with reference to price, time and place. Everyone, अगर मैंने आपको बोला that do you want mango ice cream for 200, you may say no. But अगर मैंने वही mango ice cream आपको दिखाई और बोला do you want to buy it for 100, you may say yes. And then everyone, उसका एक time होता है, जैसे कि अभी इतनी गर्मी है कि मैंने आपको बोला sweater चाहिए, आप बोलोगे no. But same चीज अगर मैंने आपको 31st December रात को पूछा New Year party में, आप बोलोगे हाँ हाँ बहुत ठंड लग रही है. And there's a place for it, everyone. Like right now, no one would want to buy umbrellas. But if I take you to Manikaran, जहाँ पे हर दिन बारिश होती है, तो you'll buy an umbrella over there. Right, everyone? So, if I am expressing demand for oranges, I will express it like this. The demand for oranges is 10,000 tons at rupees 3,000 per ton at Kothrud Sabzi Market on 26th February 2020. So that is how you express demand. This is okay, everyone? Yes. आपको price, time और place उसके साथ express करना पड़ता है. Example, a child who desires to have mango ice cream and has the money and is willing to expend has demand for that ice cream. Note that demand is expressed at a particular price. Quantity demanded is always expressed at given price. हाँ, मुझे वो चीज़ खरीदनी है, but कितना rate आप मुझे offer कर रहे हो? At different prices, different quantity will be demanded. Quantity demanded is a flow. मतलब आप बार-बार demand करते हो. If we talk about roti sabzi right now, if you have roti sabzi once, forever, for the next 90 years, you will not need roti sabzi or what? No, you need it every day. Okay? So it is not an isolated incident. It is a flow concept. So everyone, we are not concerned with single isolated purchase, but we are concerned with continuous flow of purchases. And we must therefore express demand as so much per period of time, 1000 dozen oranges per day, 7000 dozen oranges per week, and so on. Everyone, demand ka definition. By demand, we mean various quantity of given commodity or service which consumers would buy in one market in a given period of time at various prices. Or at various incomes, or at various prices of related goods. And related goods मतलब कि complements and substitutes जो हम already discuss कर चुके हैं. Everyone, what are the determinants of demand? मतलब कि factors which affect demand. Number one is price. आप कितना quantity खरीदोगे? ये depend करता है price पे. सही बात है कि नहीं?
If I show you an Oreo biscuit packet right now and I dip it in cafe latte और आपके सामने में सिखाते सिखाते कर रहा हूँ, would you like to have Oreo biscuit? Yes. अगर मैंने आपको बोला कि इतना सा बिस्किट का पैकेट है 200 रुपी का, do you want to buy it? No. If I say 50, you want to buy it? No. But if I say 10, you may want to buy 2 or maybe 3. Yes or no, everyone? So price affects demand, quantity demanded. नंबर टू, जो रिलेटेड गुड्स होते हैं, मतलब कि प्राइस ऑफ कॉम्प्लीमेंट्री एंड प्राइस ऑफ सब्स्टिट्यूट गुड्स, इट इफेक्ट्स योर डिमांड. हाउ डज इट इफेक्ट, मैं आपको फटाफट दिखा रहा हूं, ध्यान से देख लो एवरीवन. सबसे पहले तो यहां पे हम बात करेंगे कॉम्प्लीमेंट्स की. ध्यान से देख रहे हो स्टूडेंट्स, डू यू एग्री दैट कार एंड पेट्रोल आर कॉम्प्लीमेंट्स? इफ यू हैव अ कार यू नीड पेट्रोल, If you have petrol, you need a vehicle. आप इसे पेट्रोल बिछा के अल्लाह दिन की दरी के जैसे उसके ऊपर बैठ नहीं सकते कि चल पेट्रोल उड़ो. ऐसा नहीं होता है एवरीवन, राइट? सो ध्यान से सुन लो, यहां पे आई एम गोइंग टू कंपेयर प्राइस ऑफ कार विद क्वांटिटी डिमांडेड ऑफ पेट्रोल, प्राइस ऑफ एक्स विद क्वांटिटी डिमांडेड ऑफ वाई. ओके, सो स्टूडेंट्स, जब प्राइस ऑफ कार कम हो जाता है, Are people happy? Yes. So what do people do? They demand more car. If there are more cars on the road, quantity demanded of petrol will increase. So you saw what happened here. When price of car falls, quantity demanded of petrol increases. So everyone, quantity demanded of petrol is dependent on price of another commodity. Is this fine? So ye ho gaya compliments. Ab main ja raha hu substitutes mein. यहाँ पे कितने स्टूडेंट्स हैं जो लोग चाय भी पसंद करते हैं कॉफी भी? वेरी गुड, ऑलमोस्ट ऑल ऑफ यू आर, बहुत अडैप्टेबल है वी इंडियंस ना. सो स्टूडेंट्स, यहाँ पे ऐसा हो रहा है कि जब प्राइस ऑफ टी कम हो जाता है तो हम ज्यादा टी कंज्यूम करते हैं. अगर दिन भर चाय पियेंगे तो क्वांटिटी डिमांडेड ऑफ कॉफी फॉल्स. तो एवरीवन, यहाँ पे क्या हो रहा है, क्वांटिटी ऑफ कॉफी विच इज डिमांडेड फॉल्स बिकॉज प्राइस ऑफ सम अदर कमोडिटी फॉल्स. सही बात है कि नहीं? तो ये होता है सब्स्टिट्यूट्स में. नाउ डोंट यू एग्री दैट प्राइस ऑफ कॉम्प्लीमेंट्स एंड सब्स्टिट्यूट्स अफेक्ट द डिमांड फॉर अदर प्रोडक्ट? यस और नो एवरीवन? नेक्स्ट, लेवल ऑफ इनकम ऑफ हाउसहोल्ड, जैसे आपका इनकम इंक्रीज होता है, डिमांड फॉर सर्टन कमोडिटी इंक्रीजेस और डिक्रीजेस. दिस इज फाइन एवरीवन? प्लीज लिसन टू मी केयरफुली. अगर हाउसहोल्ड का इनकम बढ़ गया तो हाई क्वालिटी फूड एंड एक्सपेंसिव क्लॉथिंग का डिमांड बढ़ेगा और चीप फूड एंड चीप क्लॉथिंग का डिमांड कम हो जाएगा. टेस्ट एंड प्रेफरेंसेस इंक्लूडिंग डेमोन्स्ट्रेशन इफेक्ट. डेमोन्स्ट्रेशन इफेक्ट मतलब कि दूसरे को देख के हम एक्साइटेड हो जाते हैं. नहीं, मम्मी पापा उसके पास है, मेरे को भी चाहिए, मेरे को भी चाहिए, उसके पास है ना, मेरे को भी चाहिए. दैट इज कॉल्ड डेमोन्स्ट्रेशन इफेक्ट, राइट? सो दैट अफेक्ट्स डिमांड. अदर फैक्टर्स में साइज ऑफ पॉपुलेशन, कॉम्पोजिशन ऑफ पॉपुलेशन. वॉट इज द मीनिंग ऑफ कॉम्पोजिशन ऑफ पॉपुलेशन? मतलब कि कितने मेल है, कितने फीमेल्स है, कितने बच्चे हैं, कितने बूढ़े हैं, कितने लोग लिटरेट है, कितने लोग इलिटरेट है, कितने लोग प्रोफेशनली क्वालिफाइड है, कितने ग्रेजुएट्स हैं. दैट इज कॉम्पोजिशन ऑफ पॉपुलेशन. अगर लेडीज ज्यादा है तो लेडीज वेयर का, लेडीज कॉस्मेटिक का प्राइस बढ़ेगा. अगर जेंट्स ज्यादा है तो मे बी शेविंग क्रीम का प्राइस और जेंट्स के जो कपड़े होते हैं उनका ज्यादा डिमांड होगा. और अगर इकोनॉमी में बहुत सारे यूथ है, जैसे कि अगर आप पुणे इंडिया में देखोगे, इतने सारे यंगस्टर्स है कि पिज्जाज एंड यू नो फास्ट फूड बहुत ज्यादा चलता है, राइट एवरीवन? डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इनकम. रिच पीपल हैव लेस प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम. अब मैं आपको एक बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट बताने जा रहा हूँ, प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम. आपको मेरी बात बहुत ध्यान से सुननी पड़ेगी. इज एवरीवन विद मी? आर यू रेडी? ओके, अब देखो एवरीवन होता क्या है, दिस इज रियली इंपॉर्टेंट. सिचुएशन नंबर वन देख लो. सिचुएशन नंबर वन में हमारे पास अनइक्वल इनकम डिस्ट्रीब्यूशन है. कैन यू सी सिचुएशन नंबर वन? बोलो कैसा इनकम डिस्ट्रीब्यूशन है? अनइवन. तो यार, अनइवन इनकम डिस्ट्रीब्यूशन में क्या हो गया है कि पूरे इंडिया कंट्री की इनकम कितनी है? 10 लाख. तो अगर इवन इनकम डिस्ट्रीब्यूशन होता तो हर पर्सन का इनकम कितना होता? यहाँ पे 10 लोग दिख रहे हैं मुझे, तो 1 लाख होना चाहिए था. बट एवरीवन, कैपिटलिज्म की वजह से क्या होता है, इन पुअर कंट्रीज, इन थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज एंड इन डेवलपिंग नेशंस, कुछ लोग होते हैं हैव नॉट और कुछ लोग होते हैव्स. तो जो हैव्स नॉट होते हैं उनके पास कुछ भी नहीं होता. तो यहाँ पे देखो, पर्सन नंबर वन भिखारी, जीरो इनकम. पर्सन नंबर टू जीरो.
तो क्या ये लोग कुछ भी कंज्यूम कर सकते हैं? नहीं. बट एवरीवन पर्सन नंबर 9 और 10 इतने रिच है कि दोनों का इनकम फैलाक फैलाक है. तो जब ये लोग रेस्टोरेंट में जाते हैं तो कितनी थाली लेते हैं? 1-1 थाली. तो इंडिया का कंजम्पशन कितना हो गया? 2 थालीज. हो सकता है 10 थालीज, बट है कितना? 2 थालीज. देखो यार, प्रॉब्लम ऐसा है कि मुकेश अंबानी का जो वेल्थ है जो लाख करोड़ में, तो लाख करोड़ में तो सोना खाता है क्या? नहीं एवरीवन, एग्जैक्टली वही रोटी सब्जी जो आप खाते हो वही मुकेश अंबानी खाता है. सही बात है कि नहीं? एक लोअर मिडिल क्लास का पर्सन भी वही सेम रोटी सब्जी खाता है जो आप और मैं खाते हैं, और वही सेम मुकेश अंबानी भी खाता है. डोंट यू एग्री विद व्हाट आई एम सेइंग? है ना? तो ये होता है, आप कितने भी अमीर हो जाओ, यू कैन नॉट हैव 200 कार्स, यू कैन हैव 3, 4, 5, 6, 10, 20. कितनी कार लोगे यार? लेट अस टॉक अबाउट बैकपैक्स. मेरे पास बहुत पैसा है, 5 करोड़ है, 10 करोड़ है, तो मैं 2000 बैकपैक खरीदूंगा क्या? क्या समझ में, एक ही खरीदूंगा ना यार? एवरीवन आर यू विद मी? यस. बट अब हम ये सिचुएशन को थोड़ा चेंज कर देते हैं और अब हम लोगों का इवन इनकम डिस्ट्रीब्यूशन कर देते हैं और ये जो 10 लोग है सबको मिडिल क्लास बना देंगे. तो सबका इनकम कितना है? 1 लाख. अब इकोनॉमी में कितनी थाली कंज्यूम होगी? 10 थाली. Is this absolutely okay, everyone? Yes. So poor people have higher propensity to consume. Is this okay? Rich people have less. उनका income ज़्यादा होता है, consumption normal होता है उनका, right? तो यहाँ पे आपका demand change होगा economy का. मैं आगे जा रहा हूँ everyone. And there are other factors. आप किस class को belong करते हो? कौन से group को, ethnic group को belong करते हो, right? Whether you are Indian, whether you are Hindu, whether you are South Indian. वेदर यू आर अ सरदार जी. अभी मेरे घर पे यार टर्बन पे हम काफ़ी खर्चा करते हैं. अच्छा, मेरे घर पे जलेबी दही हर दिन आता है, 3-4 पैकेट हर दिन आते हैं. आई एम नॉट किडिंग, हमारा दही और दूध का जो बिल है वो 6-7 थाउजेंड रुपी का है. अब ऑफकोर्स वी हैव 3 किड्स, बट देन अगेन आई एम नॉट किडिंग, इट इज 6-7 थाउजेंड रुपी. एंड देन एनी वन कम्स टू माई हाउस इन दे गो मैड, दे आर लाइक इतना बड़ा ग्लास कैसे हो सकता है? हम वो नॉर्मल ग्लास, वो ग्लास में हमने नहीं पिया तो हमें लगता है कि हम छोटी वाटी में पी रहे हैं. तो ऑल दोस ग्लासेस आर लाइक यू नो ऑलमोस्ट अ लीटर हाई. एंड उसमें कुछ मेंबर मेरी फैमिली के दोनों टाइम लस्सी पीते, दोनों टाइम. दही तो मतलब इतना दही योगर्ट तो इतना आता है, मैं आपको क्या बताऊँ. सो उससे डेफिनेटली फर्क पड़ता है. वैसे अगर हम साउथ इंडिया में, तो वहाँ पे एक तो गर्मी बहुत ज़्यादा होती है और कोकोनट ज़्यादा होता है, वहाँ पे कोकोनट कंजम्पशन ज़्यादा हो जाता है. सही बात है कि नहीं अभी? सो इट डिपेंड्स. देन एवरीवन आपकी एजुकेशन पे डिपेंड करता है कि डिमांड कितना है. जैसे कि आप और मैं, हम जो पढ़े लिखे लोग हैं हम बहुत बुक्स खरीदते हैं, बट अगर आप सेम गांव में जाओगे जहाँ पे एग्रीकल्चरिस्ट है, बेचारे बारिश के ऊपर डिपेंडेंट है, दिन भर मैनुअल लेबर कर रहे हैं, वो कहाँ बुक्स खरीदेंगे? है ना एवरीवन, क्योंकि उन्होंने उतनी एजुकेशन नहीं की हुई. मैरिटल स्टेटस पर डिपेंड करता है. सिंगल लोग होते हैं उनका अलग लाइफस्टाइल होता है, जो शादीशुदा लोग होते हैं उनका अलग लाइफस्टाइल होता है. फ्यूचर प्राइस एक्सपेक्टेशन होते हैं, कभी कभी लोगों को लगता है कि फ्यूचर में प्राइस बहुत बढ़ जाएगा तो आज ही खरीद लेते हैं वो लोग, राइट? एंड एवरीवन वेदर कंडीशंस, इसके ऊपर भी डिमांड डिपेंड करेगा. अभी तो कितने एग्जांपल्स हो गए वेदर के, है ना? बारिश आ गई तो छाता ले लोगे, सर्दी हो गई तो स्वेटर ले लोगे, गर्मी हुई तो टी शर्ट पहनोगे. मूविंग ओवर टू डिटर्मिनेंट्स ऑफ डिमांड फ्रॉम अनदर बुक, मतलब कि HSC लेवल. ओके स्टूडेंट, सबसे पहले तो इंटेंसिटी के ऊपर आपकी डिमांड डिपेंड करती है. अगर इंटेंसिटी ज्यादा होगी तो डिमांड आप ज्यादा करोगे. तो एवरीवन सुनो ना, वापस से वही एग्जांपल, सियागढ़ पे धूप में ट्रेकिंग कर रहे हो आप, तो इंटेंसिटी बहुत ज्यादा है पानी की, तो नींबू पानी आ गया, कितना नींबू पानी डिमांड करोगे? 4-5 ग्लास तो ऐसे ही कटक जाओगे. यस और नो एवरीवन? क्वालिटी ऑफ प्रोडक्ट, यदि प्रोडक्ट की हाई क्वालिटी होती है तो डिमांड बढ़ता है. कैसे? मोबाइल फोन 10-10 हज़ार, 13-13 हज़ार में 48 मेगापिक्सल एंड 3-4 GB रैम मोबाइल एंड 128 GB. ये सो नो, खरीदते जाओ, हर साल खरीदते जाओ. ये सो नो, इतने सस्ते हैं मोबाइल फोन, क्वालिटी इतनी अच्छी है. यस इन न्यू यूटिलिटी, हायर इज द मार्जिनल यूटिलिटी, मोर विल बी द डिमांड. अगर आपको कॉफी से बहुत यूटिलिटी मिलती है तो आप बहुत कॉफी पियोगे, राइट? स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग, अगर आपका स्टैंडर्ड लिविंग हाई है तो जो लग्जरीज है उसकी आप ज्यादा डिमांड करोगे. लेवल ऑफ टैक्सेशन, अगर टैक्सेस ज्यादा है तो आपका जो पर्सनल डिस्पोजेबल इनकम हाथ में आता है कम आता है, तो आपका डिमांड कम होगा. सही बात है कि नहीं एवरीवन? वैसे GST में अगर GST ज्यादा है तो गुड्स और सर्विसेज महंगे हो जाते हैं, देन यू विल बाय लेस, करेक्ट? यस सर. सोशल कस्टम्स एंड फेस्टिवल, दिवाली में फटाके खरीदते हैं, होली में रंग उड़ाते हैं, रंग खरीदते हैं,
भांग लेते हैं, जलेबी लेते हैं, यस और नो एवरीवन? इनोवेशंस जो न्यूली इनोवेटेड प्रोडक्ट होते हैं उनको हाई मार्केट डिमांड होता है, लाइक इलेक्ट्रिक बजाज चेतक, 1.2 लाख का है, बट मेरे काफ़ी फ्रेंड्स हैं वो टेस्ट राइड भी लेके आए। मैंने भी अपने पिताजी को बोला, पिताजी बजाज चेतक ले लो। हमारे घर पे पहले 3-3 बजाज स्कूटर्स थे, वो वहाँ पे हम सरदार जी बच्चे हम सब बजाज स्कूटर पे दिन भर फोटो निकालते थे, आई रिमेंबर। सो इनोवेशंस होते हैं तो हम सब डिमांड करते हैं, साइकोलॉजी ऑफ कंज्यूमर। अगर कंज्यूमर का ऐसा साइकोलॉजी है कि अच्छी अच्छी महंगी महंगी बुक खरीद के लॉ की टैक्सेशन की मुझे ज्ञान मिलेगा तो पर्सन ज़्यादा बुक्स खरीदेगा, राइट? तो आपके माइंडसेट के ऊपर डिपेंड करता है प्रमोशनल एक्टिविटी। पाले भाजी खा रहे हो, 9 बजे 9:30 बजे मेरा मैसेज आया, सो जाओ, स्लीप, सुबह 4 बजे उठना। तो माँ ने बोला ईट हेल्दी बेटा, पाले भाजी खा रहे हो, गोभी की सब्जी खा, मटर खा रहे हो, तभी ऐड आ गया डोमिनोज और पिज्ज़ा है और वो पिज्ज़ा में से चीज़ गिर रहा है, चिकन के क्यूब्स गिर रहे हैं, पनीर मशरूम आ रहा है उसके ऊपर, फिर एक क्लाउन आ गया है वो कोल्ड ड्रिंक पी रहा है, आपको टॉय भी दे रहा है और बर्गर भी दे रहा है, फिर बर्गर की एक पैटीज गिर रही है, पैटीज के ऊपर बहुत सारा मेयोनीज गिर रहा है, उसके ऊपर और एक बर्गर, खत्म। कल सुबह जाके आप मैकडॉनल्ड्स में खाना खा के आओगे, ऐसा नहीं होगा। तो प्रमोशनल एक्टिविटी एडवर्टाइजमेंट से बहुत फर्क पड़ता है। क्रिकेट का मैच देख रहे हो, बार बार ऐड आ रहा है, आ रहा है, आ रहा है, कोक कोक थम्स अप कोक थम्स अप कोक, आप भी ऑर्डर करोगे, यस और नो एवरीवन? तो वहां से फर्क पड़ता है प्रमोशनल एक्टिविटीज है टाइप्स ऑफ डिमांड। अब एवरीवन, सबसे पहले टाइप ऑफ डिमांड है डायरेक्ट डिमांड। बाय द वे, जो आइटम ब्लू में मांगते हैं मॉड्यूल के बाहर है, बट इस पे एमसीक्यू आ सकता है, एमसीक्यू पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। तो एवरीवन, डायरेक्ट डिमांड मतलब कि वो डिमांड जो आप प्रोडक्ट कंज्यूम करके वो प्रोडक्ट डायरेक्टली आपके डिमांड को सेटिस्फाई कर देता है। अ कमोडिटी विच सेटिस्फाइज ह्यूमन वांट डायरेक्टली, लाइक इफ यू आर फीलिंग कोल्ड देन यू वेयर अ जैकेट, तो डायरेक्ट डिमांड हो गया ना, क्योंकि जैकेट से डायरेक्टली मेरी जो ठंड है वो चली जाती है। इफ यू आर हंग्री यू ईट फूड ग्रेन्स, तो कैसा डिमांड हो गया फूड ग्रेन का, डायरेक्ट डिमांड। अब डिराइव्ड डिमांड या इनडायरेक्ट डिमांड मैं आपको एक्सप्लेन कर रहा हूं। तो स्टूडेंट्स, आपको भूख लग रही है और आपको बॉर्बन बिस्किट्स खाने हैं, यानी सीधा दिखते है एवरीवन, दिख रहा है क्या आपको? सो आपको खाने हैं बॉर्बन के बिस्किट्स। एंड एवरीवन, इफ यू वांट बॉर्बन बिस्किट्स, बिस्किट को मैन्युफैक्चर करने के लिए आपको एक कंपनी लगेगी, कंपनी को सेटअप करने के लिए लैंड, लेबर, कैपिटल, एंटरप्राइज लगेगा, यस और नहीं एवरीवन? सो व्हेन यू डिमांड बॉर्बन बिस्किट्स, यू आर इनडायरेक्टली डिमांडिंग अ फैक्ट्री, अ कंपनी, अ रिटेल शॉप, अ बिग बाजार, यस और नहीं एवरीवन? तो ये जो सारी चीजें, इनका इनडायरेक्ट या डिराइव्ड डिमांड होता है। Is this okay? Yes, sir. If I am demanding paper, I am indirectly demanding wood, क्योंकि paper wood से मिलता है। If I demand a coaching class, like Edward Academy, indirectly I am demanding AC, indirectly I am demanding benches, indirectly I am demanding computer systems. सही बात है कि नहीं everyone? तो मुझे बताना कि कौन सी चीज को डिराइव डिमांड होता है। ये जो मींस या रिसोर्सेज होते हैं उनका डिराइव डिमांड होता है, लैंड, लेबर, कैपिटल, एंटरप्राइज, वो जो 4 फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन। कैसा डिमांड होता है इनको, इनडायरेक्ट या डिराइव डिमांड? इज दिस ओके एवरीवन? बहुत इंपॉर्टेंट कांसेप्ट है, समझ में आ गया आपको? ओके, नेक्स्ट टाइप ऑफ डिमांड इज कॉम्प्लीमेंट्री और जॉइंट डिमांड। कॉम्प्लीमेंट्री और जॉइंट मतलब कि यू बाय वन प्रोडक्ट एंड यू आर फोर्स टू बाय अनदर प्रोडक्ट, लाइक व्हेन यू बाय मोबाइल फोन यू आर फोर्स टू बाय हेडफोन्स। बिना हेडफोन के क्या मोबाइल फोन है, गाने वाने कहाँ देखेंगे, मूवीज कैसे देखेंगे, यूट्यूब वीडियो कैसे देखेंगे, राइट? सो कमोडिटीज विच आर डिमांडेड इन कंजंक्शन, कार एंड पेट्रोल, पेन एंड रिफिल, जीन्स एंड टी शर्ट, शूज एंड सॉक्स, मोबाइल फोन एंड चार्जर, राइट? देन एवरीवन, देयर आर प्रोडक्ट्स विच हैव कॉम्पिटिटिव डिमांड, मतलब कि इफ यू बाय प्रोडक्ट ए यू डोंट हैव टू बाय प्रोडक्ट बी, इफ यू बाय प्रोडक्ट बी यू डोंट हैव टू बाय प्रोडक्ट ए। या तो जनरेटर लोगे या इन्वर्टर, दोनों कौन लेते हैं भाई, यस और नो? कॉम्पोजिट डिमांड, कॉम्पोजिट डिमांड मतलब कि प्रोडक्ट एक यूजेस अनेक। तो एवरीवन, यहाँ पे हम लोग ने इलेक्ट्रिसिटी का एग्जांपल दिया है, जिससे आप लाइट ऑन कर सकते हो, फैन, एसी, एक्सेट्रा। हमने मनी का एग्जांपल दिया, जिससे आप कुछ भी खरीद सकते हो, और वाटर का एग्जांपल, जिससे ड्रिंकिंग भी कर सकते हो, बेदिंग भी कर सकते हो, कुकिंग भी कर सकते हो, क्लीनिंग भी कर सकते हो। सही बात है कि नहीं एवरीवन? इज एब्सोल्युटली ओके। मूविंग ओवर टू लॉ ऑफ